हाय फ्रेंड्स, नमस्ते। ये लिव प्योर कंपनी का वाटर प्यूरीफायर है। इसमें मिशन ऑन होने से साउंड आ रहा है। पानी फिल्ट्रेशन सब हो रहा है, फिर भी साउंड आ रहा है। इसका इशू है यूवी लैंप का। यूवी लैंप का इशू होगा तो मिशन काम करेगा, तो साउंड आता ही रहेगा। देखिए, वो 4 वाट्स का यूवी लैंप है। ये कितना डैमेज हो गया है। मैं अभी नया लगाया हूँ। अभी मिशन अच्छे से काम कर रहा है। इसका कुछ लाइफ होता है, अ, 3,000 आवर्स, वो 4,000 आवर्स करके। वो टाइम पे ये तो बहुत पुराना मिशन था, इसीलिए वो ख़राब हो गया। बाद में लगाने के बाद अच्छा से काम कर रहा है। ये आपको कर सकते हैं, टेक्नीशियन का रिक्वायरमेंट भी नहीं होगा। जस्ट मिशन खोलना है, उसको डालना है। मैं इसको डालने के समय में पावर कट हुआ था, इसीलिए आपको ऑन होने के बाद कैसा है वो नहीं दिखा पाया मैं। बाद में तो पावर आया, मैं भूल गया रिकॉर्ड करना। तो वही जस्ट चेंज करने से ही आपको कोई कोई अलार्म बंद हो और गया जाएगा। सर। थैंक यू फ्रेंड्स।